फाइटर जेट्स की दुनिया में एक सवाल हर कोई पूछता है, सबसे शक्तिशाली पावरफुल जेट कौन सा है। सबसे पहले आता है F-22 रैप्टर, USA का स्टेल्थ फाइटर जेट। यह रडार से लगभग इनविजिबल है और एयर कॉम्बैट में बेहद खतरनाक माना जाता है। अगला है सुखोई Su-57, रूस का एडवांस्ड स्टेल्थ फाइटर जेट। यह अपनी सुपर मैन्यूवरबिलिटी के लिए फेमस है और हवा में बेहद शानदार और कठिन मैन्यूवर्स कर सकता है। और तीसरा है राफेल, फ्रांस का पावरफुल मल्टी रोल फाइटर जेट। यह एयर, लैंड और सी तीनों मिशंस में इस्तेमाल होता है। तो कौन सबसे पावरफुल है? USA का F-22 रैप्टर स्टेल्थ में सबसे आगे है, रशिया का सुखोई Su-57 मैन्यूवरेबिलिटी में और फ्रांस का रफाल वर्सेटिलिटी में। आपके हिसाब से कौन सा जेट नंबर 1 है? कमेंट करके बताओ और ऐसे ही और वीडियोस के लिए फॉलो करना मत भूलना।